हेलो गाइस, वेलकम बैक टू व्लॉग। तो भाई अभी थोड़ी सी इमरजेंसी, जैसे भाई कल आपने व्लॉग में देखा था, हमने जंगला मारा था, यहाँ गेट के पास बैठा हुआ था, वहाँ चला गया था। तो भाई आज बैठा हुआ है भवरा। अभी मैंने देखा जाल के पास बैठा हुआ, मैं आपको दिखाता हूँ भाई। ये देखिए भवरा मस्त आ रहा है भाई। अभी मैंने फुल सेटिंग कर ली, चेक करें, छक्का उतार लिया मैंने नया वाला। अब ये आराम से जो है ना इस पर रखना है बस। कल वाला सीन होगा गाइस, घबराहट हो रही थोड़ी मुझे, क्योंकि कल जो है ना निकलते निकलते बचा था। आज भी आ जाएगा। गाइस बिल्कुल सेम टू सेम वही सीन हुआ है यार, कसम से। मैं इसको निकाल लूँ फिर दिखाता हूँ। देखिए गाइस, भवरा मार लिया भाई। ये कल भी भटका हुआ कौदा बैठा हुआ था, जंगला अंदर पड़ा हुआ है, आज ये मार लिया। चौक करा उधर, इसका ही पकड़ो, चेक करें भाई कबूतर। भवरा मक्सी है, बड़ा वीआईपी कबूतर है। कल बिल्कुल सेम टू सेम सीन हुआ है। मुझे कुछ साल अभी भी पूछे नहीं भाई, अभी इसको भी डाल देता भाई। 2 कबूतर हो गए गाइस भाई। कल वाली खुशी यार दोबारा हो गई। कल हमने जंगला मारा, यहाँ पे बड़ी खतरा। हो चाचू बोल गया यार, सांस फूल गई। अस्सलाम वालेकुम यार, सांस फूल गई। कैमरा ऑन कर दी। खतरनाक बुर्ज खलीफा नीचे करनी पड़ेगी गाइस। बाकी अभी हमने भवरा मारा है खतरनाक किस्म का, और दोनों भाई बिल्कुल जुड़वा तरीके से जो है ना अंदर करे कबूतर। दोनों भटके पे बैठे हुए थे, मैं छत पे आए, भवरा मारा है, भवरा अंदर जाल में पड़ा वो। गाइस ये सुबह में उड़ लेते ना कबूतर, जुबेर के साथ जुड़ा रहे थे यहाँ पे। शिकार सारे अंदर हैं, बाकी ये कबूतर हमने छांट के निकाल दिए। अभी यहाँ से पर बंदे रोक के सारे लड़ने वाले निकालते हो, फिर आपको दिखाते हैं शौक। सही है, 2 भटके पे कबूतर मार दिए 2 दिन में माशाल्लाह से, देसी कबूतर। गाइस कबूतर उठा दिया हमने, उठते ही लड़ा माशाल्लाह से कबूतर। देखे गाइस, ये लड़े में कबूतर वलीद भाई से लड़े, वो हमारा सीधी पे आ चुका है भाई। अब आपको शौक दिखाएंगे, आ जाओ सीधा फेंक दे। गाइस देखें, ये वलीद भाई से लड़े में कबूतर मोटे। मुहिब उस्ताद जो है तोड़ पड़वा रहे। बेटे का काबरा गया, काबरा गया, काबरा उस्ताद, काबरा गया। गाइस चेक करें, वो काबरा कहाँ से गया? वो काबरा। गाइस काबरा, अस्तगफुरुल्लाह। बेटा कोई, बेटा कोई। अबे काबरा कहाँ से गए? गाइस मोखिया काबरा था, वो गया साला भड़कता हुआ, उनके पास पहुंच गया यार। बड़ी गहराइयों में से निकलता हुआ गया। हाँ बिल्कुल ही अंदर था गाइस। अबे कैमरे में बिल्कुल साफ दिखा है वो, टाचता हुआ। गाइस चले अगला दिखाते भाई, बड़ा बेहतरीन आज वो देखो, वो टंकी पे चढ़े हुए कबूतर उड़ा रहे हैं। वो सुरमई बच्चा है, कबूतर उड़ा रहा है। वो सुरमई बच्चा टंकी पे खड़ा हुआ सामने। गाइस अभी इनका कबूतर भाई आते थे, हम काबर अंदर हो जाता है यार, शिट रह गया। गाइस सेदी ने कबूतर उठा दिया हमारे, हम भी उठा रहे हैं। उठाए नहीं, उठाओ दोनों। गाइस ये परका पर उठा दिया है कबूतर, डायरेक्ट पलटा मार के घुस रहे हैं माशाल्लाह से। देखे अंदर ही फिट हो गए, आसरा ही नहीं छोड़ा। कबूतर बोल ले, चिक चिक के बोल ले जाल में चले जाए क्या, अजाने हो रही है ज़रा। ये देखिए, ये कुश्ती पुश्ती पड़ गई है। आगे लंगर में घुसा दो, सिखा दो चाचू सही से। गाइस देखिए, आगे लंगर में भी लड़ जाएगा कबूतर। लड़ गया बस, लड़ गया, लड़ गया। कबूतर हमारे बीच में हुआ है, दोनों जगह हुआ है, आधा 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 हुआ है। पड़ गई, तिगड्डा हो गई भाई, तिगड्डा हो गई। मुबारक हो भाई। पर लंगर में लड़ाना हमारी ख्वाहिश थी, लड़ा दिया। पीछे वाला जो आया है वो सीधी से लड़ते रहते हैं, नया सीधी है ये हमारा। इनके भी कबूतर करने पड़ेंगे अंदर, तो आगे हल्के में वही थोड़े। वो साथ ले लो, खड़ी ले लो ऊपर से, खड़ी ऐसी मारना कि खड़ी पड़ जाए सबको। ए आओ, अबे उनका लंगा कट गया पूरा। आओ गाइस देखें, कबूतर बैठ रहे हैं। वो गाइस जंगला आया, जंगला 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 जंगला। ए ऊपर से भाग रहा है तो। अबे जंगला बच गया उस्ताद, बीच में ही था बिल्कुल। गाइस देखिए, अभी हमारे कबूतर आ रहे हैं, चांदना है। आओ गाइस, हमारे कबूतर तो आ गए सारे, मगर जंगला था एक ही आया था बस कबूतर, तोड़ में वही निकल गया साला। देखें आगे वाले सेदी ने उठा दिया हमारे, वो देखें वो लंगर उठा हुआ है, वाले सेदी ने उठाया अभी, लेकिन हम उठा देंगे। उड़ गया, पीछे से कौन था? गाइस देखें, ये रहा हमारे कबूतर, छोटे थे। आगे वाला लंगर उठा हुआ है, वही इसी में फिट करने का कबूतर डायरेक्ट लगा दो, शिकारा सही से एसी की तैसी। ये कबूतर बैठता बैठाता चला गया। कबूतर बोल रहे आसरा पानी नहीं है, बिल्कुल चाचा की छत पे आगे रुका कबूतर। ये रहा लंगर, इसमें लड़ाना है हमें। वो इधर आओ, लड़ा गया, लड़ा गया, लड़ा गया, लड़ा गया। पड़ गई भाई, पड़ गई। उसा यहीं से ले लो, यहीं से ले ले। ए ए ए आ आ आ आ। अबे यार, एक कबूतर नहीं कटा उनका, वो एक कटा है शायद। एक नहीं, मोखिया तो अपना ही है भाई। एक कटा है, वो भी अपने ही कटा है। गाइस कबूतर दबा दिए उन्होंने हमारे वहाँ पे। ये देखिए कहाँ से आ रहे कबूतर।
वो देखिए ये झूल से झुलाते आ रहे सारे कबूतर। अरे यार अभी लंगर ने हमारे कबूतर दबा दिया। वो साजी तो खतरनाक है ये लंगर भाई, ये डायरेक्ट जाके गिर गया वहाँ पे। गाइस देखें ये सबस फुट आ रहे और शेराजी दोनों नए वाले वहाँ पे थे, 4-5 कबूतर थे, सारे दबा दिए उन्होंने वहाँ पे। ये देखें वली साथ नहीं उड़ा दी भाई कबूतर हैं। हाँ अब हम तोड़ना पड़वाए, अब उनको पहले मारने थे फिर अपने नए को गिरदानों को साथ निकाले। अब गाइस इन्होंने उठा दिए लेकिन अभी उड़ाएंगे नहीं, अगला हाथ उड़ाएंगे, अभी बढ़ाएंगे फिर। गाइस कबूतर उड़ गए, गट होने दो, गट होने दो। गाइस ये ले गट हो गया कबूतर, और क्या बोले और क्या चाहिए, गट हो गया सारे कबूतर। ये चलते चलाते दबते दबाते ये भाई लंगर में लड़ जाएंगे। और इस बार हम कटवाएंगे नहीं, बड़े गंदा तोड़ मार रहे भाई, वो हमारे कबूतर ना दबा दें। चले गाइस लड़ गया समझो कबूतर। लगा के रखो, टाइट करके लगाओ शिकारा। गाइस कबूतर ही कट गए हमारे, इन्होंने भी उठा दिए। आए में कबूतर, अबे हमारे कबूतर लगे हुए वहां पे हुए, चिकारो दोबारा। गए हमारे कबूतर वहां पे लगे हुए, देख कितने से आए। गाइस देखिए सबके उड़ गए, 4 टुकड़ियां उड़ ली है सामने, चारों उस्ताद की टुकड़ियां उड़ ली है। चारों उस्ताद है भाई, किसी को हल्के में नहीं आ रहा। ये यहाँ पे लड़ ले, हमारे वाले वहाँ पे लड़ने में लगे में। थोड़े देर कबूतर रहेगा हमारे लंगर में। फेंक लेंगे क्या? अबे क्योंकि लग नहीं रहा कोई, जो लगे में वो भी कट रहे हैं, एक लाल से लगा हुआ है। ले लो ले लो ले लो ले लो ले लो। गाइस देखिए इस बार तो गया काबरा इन्हीं में। गाइस देखिए कबूतर आए हैं, कबूतर आए हुए हैं। वो कहाँ से गया? सफ़ेद तो बड़ी गहराइयों से बचता हुआ गया। सफ़ेद भी डाल रखा है यार सीधी ने कबूतर। सफ़ेद कबूतर कौन उड़ाता है? हमारे पास देखें सिर्फ 2 हैं, 3 हैं, 4 हैं, सिर्फ 5 हैं सिर्फ। गाइस वो देखिए घर में घुस गया सीधी, हम कबूतर उड़ाने में लगे हुए। ये सीधी के लंगर की चुम्मी ले ली कबूतरों ने। एक ये लंगर आया वली साथ के भी लड़े में, 4 चुगड्डा होएगी भाई। ये चेक करें भाई, इसमें लड़े में हमारे कबूतर, नीचे वाले में चुगड्डा हो गए साथ। ए जियो आसमानी भर रखा है कबूतरों से। आने दो उस्ताद, अबे तोड़ पड़ जा, आजा आओ उस्ताद। कबूतर आए हुए, गाइस कबूतर आए हुए, इसमें निकल गए साले हरामी, सारे ही निकल गए। देख अभी है कोई? अबे यार बड़ी खतरनाक कुश्ती पड़ी हुई थी। 10-15 कबूतर लेके खड़े थे, मगर ऊपर से ही हट गए साले। है कोई? सारे आ गए अपने। शिराजी आ गया, सबस फोड़े वाला तो उड़ा ही नहीं था साला। शिराजी ये तो रहा, आइए सब आ गए। गाइस देखें सब लोग तोड़ मार रहे हैं, उनके बैठ गए, ये बैठा रहे हैं, बल कर आ रहे हैं, अभी चेक कर रहे हैं कौन सा कबूतर लगा हुआ है। मगर हमारा तो मार नहीं सकते भाई कोई, सही है। किसी और का बैठ रहा हो तो वो देख लें आप लोग किसका बैठ रहा है। ओ वलीद भाई की आवाज़ आई। गाइस हमारे पास बैठ रहा है। आ वो पिलका में, वो दिखा देगा, पानी दिखा, बैठ गया। अबे ये रहा चांदना। गाइस देखिए चांदना चिड़ी मार के पास बैठ गया। नहीं बेटा ये रहा मेंढू के पास बैठ रहा है। वो मेंढू की टंकी में बैठ गया। गाइस इनमें लगा हुआ था कबूतर यार उस्ताद। गाइस भटका हुआ कबूतर, या फिर हो सकता है मेंढू का सुबह निकल गया हो। सुबह में कबूतर खोल लेना, वो साला वहाँ से निकला, वहाँ बैठते वहाँ चला गया। अबे यार
खराब कबूतर है, बाबा नहीं बैठा यार। गाइस वो पिल का चांदना जो था ना वो निकल के वहीं बैठ गया, मेंढू की छत पे बैठा हुआ है। हो सकता है मेंढू का सुबह में निकल गया हो, वो देखिए टंकी पे बैठा हुआ है वहाँ पे, उसको बैठे रहने। मल्ली कबूतर हम वैसे भी नहीं पकड़ते, इनको उठाते हैं अभी जरा, हमारी चीपी पीछे पड़ी हुई है, हमारा हथियार। रुक जाओ। उड़ा दिए भाई कबूतर। कबूतर ले रहा था फिर आता हुआ, लाओ शिकारा भर के मुही। गाइस कबूतर देखिए गलियों में दबता हुआ, सीधी नहीं उठा दिया हमारे वाले, लेकिन वो हम लड़ाएंगे, लंगर में लड़ाएंगे। जाने दे यार, खराब कबूतर है। हमारे सीधी से कुश्ती होने वाली है भाई, आगे लंगर में नहीं लड़ेगा कबूतर, इन्हीं से लड़ जाएंगे। ओए दुम बन गए नहीं मैंने, ये देखें गाइस दोबारा वही तिकड्डम चुकड्डम होगी, क्योंकि आगे दो टुकड़ियाँ बैठ गई यार, वरना हो जाती। लड़ गए भाई, लड़ गए। ऊपर से ले लो जरा इसको, इसको जरा दिखा दो कौन है हम लोग। ले लो ऊपर से ऐसी की तैसी। हमारे से पहले तो उन्होंने ले ली, गलत हो गया ये। हमारे से पहले उन्होंने दौड़ मार लिया, गलत सीन हो गया। चेक कर, ये बैठ गया उधर, हमारे से पहले मार लिया उन्होंने, वरना ले लिया था कोई ना कोई। सही है भाई। गाइस वो चिड़ी मारने पकड़ लिया भाई, जो पिल का यहाँ जाके बैठा था ना, वो उड़ के चिड़ी मार के पास चला गया। चिड़ी मारने जाल में कर दिया उसको। जो अभी देखा था ना यार, चीख मार के निकले था आगे, उन्होंने चीख, वो आगे से कोई चीखा था, यहाँ से निकला था, हमारे पास बैठते बैठते मेंढू के पास बैठा था। मेरे हिसाब से मेंढू का कबूतर है, मेंढू कबूतर लाया हुआ है ना, उनमें से कोई होगा, परवर आ गए होंगे, इन्होंने पकड़ लिया भाई चिड़ी मारने, जाल में कर दिया कबूतर। सही भाई मेंढू, तुम्हारे तो दोस्त है ना, ले लेना है आगे, मैं तुम्हें बता रहा हूँ, इन्होंने पकड़ा है। अगर मना करे तो मेरा व्लॉग दिखा देना। सबूत है, इन्होंने पकड़ा है। गाइस कबूतर उठ चुके हैं भाई, देखें लंगर वगैरह सब उड़ गए, हमारे भी उड़ गए। ये जा रहे हैं हमारे सीधे सीधे सलंग जा रहे हैं, बिल्कुल ही सलंग जा रहे हैं भाई, रुक ही नहीं रहे कबूतर। ये आपको लग रहा होगा घर की तरफ पलट गए, मगर पलटे नहीं है अभी भी जा रहे हैं। ये देखें लड़ गए सीधी से, एक लंगर, ये एक लंगर, एक और आगे भाई तिकड्डम हो गई, सही से शिकार ऐसी की तैसी हो गई। गाइस तिकड्डम हुई, क्यों कबूतर लेके कट गए उस्ताद, बहुत परिंदा लेके कट गए। आओ बस चेक करें कबूतर कटे में, बहुत परिंदा लेके आए हैं माशाल्लाह से। बेटे का लग रहा है कोई नहीं, क्योंकि सारे कबूतर ना मजबूत हुए हैं इलाके वालों के, हमारे तोड़ों में बच के आते ना मजबूत हो जाते हैं। बैठ गए गाइस, बेटे तो बहुत हैं मगर सारे अपने बेटे हैं। आओ अभी भी आ रहे हैं, आओ आओ। जंगला अपना है, ये जंगला भी अपना है, ये भी अपना है, सब आ गए। ऐसी की तेजी कोई बैठ ही नहीं रहा, क्या मसला हो रहा है ये। तो गाइस भाई एक बंदा बोल रहा था कमेंट में कि भाई पर कैसे बांधते कबूतरों के पिन से, पिन ये पड़ी भाई पिन से पर बांधना चाहिए। चाचू जरा बांध के दिखाओ, आते आपको बांधने? चाचू को भी नहीं आते, कैमरा पकड़ लो जरा। तो गाइस देखे भाई, ये होता है पहले तो सबसे पहले कबूतर के पर होने चाहिए बांधने के लिए, सबसे पहली चीज। और ऊपर से ये आ गई सबसे बड़ी चीज पिन होनी चाहिए, पिन होनी चाहिए, ज्यादा छोटी ना हो, मीडियम साइज की हो। और ये देखें भाई, ये कबूतर की पर के बीच की जो ये डंडी होती है ना, डंडी के बीच में समझो सीन है इसको, सुई को, ये देखें, ये डंडी के बीच में सुई घुस गई। सिर्फ एक पर में भाई, 10 पर में नहीं घुसा देना। ये देखें एक पर में ही घुस गई। अब इसको जो है ना, जो 10 कलियाँ जो बांधनी है, 8 बांधनी है, 10 बांधनी है, इनको अंदर करा और फिर सेफ्टी पिन नीचे से कर दी बंद। और गाइस कली खून की नहीं होनी चाहिए। हाँ, कली खून की कली हो, कहीं खून की कली में घुसा दें आप लोग, फिर प्रोग्राम बढ़ जाएगा आपका भी कबूतर का भी। सही है, ये देखें भाई पिन बंद हो गई है, ऐसे ही बांधते हैं बस। सही है भाई, देखिए जरा हमने नए कबूतर थोड़े बढ़ा दिए। इसको बेटा ये लो, चाहे झपका ले लो। वाह भाई झपका गया। गाइस देखिए थोड़े कबूतर बढ़ा दिए हमने, अब सीधी ने कबूतर रोक दिए थे, इसलिए हमने थोड़े नए बढ़ाए हैं इसमें। मगर मुझे लग रहा है सीधी हमें देख के उड़ा देगा। अबे अब नहीं लग रहा है। गाइस सीधी ने कबूतर उड़ा दिया हमें देख के। ए आओ गोल करो, गोल करो, गोल करो। गाइस लड़ने नहीं देंगे हम, मगर गोल करके रखेंगे। देखिए सीधी ने उड़ा दिए कबूतर, रोक दिए थे मगर इन्होंने उड़ा दिए हमारे कबूतर देख के।
गाय बिठा लो लड़ जाएंगे। आओ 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 आओ। गाइस कल हमने खाल की हुलत करी थी, वो भी इसमें ही देखें, ये रही मैली हो रही थोड़ी, अभी नान मान लेके साफ होगी फिर नजर आएगी सही से। और बाकी इसमें एक ये घाघरी खुली हुई है, शराजी खुला हुआ है, एक को वाला ये शराजी उड़ा नहीं था मगर खुला हुआ है, ये अभी नया गुलाबी वगैरह 6-7 कबूतर हैं इसमें, सही है। और चांदना भी खुला हुआ है भाई वाला। अभी फिर उठाते हैं भाई, फिर दिखाते हैं आपको। पिन भाई सिखा दिए मैंने, पिलके के बांध के दिखाई पिन, ये जो कल न्यू एंट्री आए थे ना, चार इनके पर खुल गए थे, सी बांध के दिखा दी मैंने। गाइस कबूतर उठ रहे हैं भाई। जो बैठ गए साले, छपका नहीं है मेरे पास, 3 बैठ गए साले। गाइस कबूतर आ गए भाई। गाइस देसी कर दी सीधी ना हमारे। चांदना बेटा आओ बेटा आओ। चांदना गाइस ये वलीद भाई गाइस फड़क खा के आया था, वो भी आ जाए। वो कोड़ा खौलाटी मारता नीचे। गाइस खाल निकल गई, खाल बिल्कुल ऊपर से निकल गई, बलों में भी नहीं रुकी, हरामी बैठ गया। चांदना बैठ गया गाइस। वो कोई बैठा तो नहीं देख, जरा शराजी घाघरी मागरी सब है कोई भी हो गाइस, कोई भी नहीं गिरा। वाह भाई जियो, लड़ दोगे बुलाओ कबूतर देसी की देसी। गाइस कबूतर उठाने की तैयारी हो रही है। हाथ में उठा दिए जियो। गाइस देखें, ये कबूतर उठा दिए हमने, पर का पर देखे, टंकी पे कोई नहीं बैठा हुआ, पर का पर उठा दिया, ये मुंह में ही गया। ओए गाइस तेजी से लगा रहेगा उधर। वो चांदना आया नहीं आया चांदना गाइस चांदना बैठ गया हमारा। गाइस चांदना बैठ गया यार, लाना था यार। मुझे बोल रहा है भाई वहाँ से निकला है, बैठा नहीं है, क्योंकि अगर वो पकड़ देना तो दिखाते ज़रूर। मुझे लग रहा है आगे चला गया कहीं। चलें भाई देखते हैं, अगर आता है तो दिखाते हैं आपको। क्या बोलते, चांदना पकड़ लिया यार उन्होंने हमारा, उनके हाथ में। अबे पकड़ लिया चांदना। गाइस चांदना मार लिया यार, ख़त्म यार। अच्छा कबूतर था, बिल्कुल ही बेकार। इतनी कोशिश करी, इतना सेट करा उसको, इतना बाल बानी दिया, गिरी गया साला। गाइस पकड़ा हुआ कबूतर था, हमने बोला अच्छा है सेट हो जाएगा। कबूतर मजबूत था, हो सकता है हमारी कोई गलती हो इसलिए गिर गया। बाकी भाई शौक आज का यही था, ख़त्म हो गया, एक कबूतर ज़ाया करवा दिया। और बाकी भाई खाल जो मेली से हो रही थी ये नहीं गिरी, ये साली ऐसी निकल के आई। अभी ये नहाएगी धोएगी और कड़क हो जाएगी इंशाल्लाह। बाकी उन्होंने मार लिया हमारा चांदना, खैर हो गई यार, मारते रहते हैं, आते रहते हैं कबूतर। तो गाइस भाई कल के व्लॉग में आपने देखा था, हमने खुलत करी थी इस मल्ली झपल्ली की, और ये मल्ली हमने लड़ा दिया है। अब हम खुलत करने वाले हैं, अल्लाह भला करे। दाना डालो जरा, दाना डालो। हम कड़क कबूतर खोलेंगे, एसी की देसी हो गई, एसी की देसी हो गई, कड़क कबूतर खोलेंगे। हल्के में तो आ रही नहीं, मोबाइल पकड़ो जरा ध्यान से, गिरा ना ये मसला हो यार। गाइस देखें, ये पिन की जुगाड़ हो गई, सिर्फ इन कबूतरों के पर बांधने के लिए खोल रहा हूँ जुबैर भाई, सिर्फ तुम्हारे लिए, वरना खोलना नहीं था मुझे, अपना कबूतर दाया थोड़ी कराना। और बोलो ये मल्ली पे खोल लो कोई नहीं भाई, कड़क कबूतर खोलेंगे, दయ్యड़, काला दయ్యड़ क्यों इसका जोड़ा लग रखा है यहाँ पे। जोड़ा नहीं लग रहा, जोड़ा नहीं लग रखा, जोड़ा किसी और का लग रखा है, इसका नहीं लग रखा। इसका भी लग रखा, नर के साथ लग रखा, नर के साथ रख रखा। और ये देखें भाई,
गाइस इतनी बड़ी बात बताने कबूतर है। ये दाना डालो जरा, दाना डालो दाना डाल। आओ गाइस। ये रही भाई दैया, आओ, चाबी तब देखो। ये रहा दैया। अभी दे देंगे 2 सेकंड में यार, डायरेक्ट लड़ा देंगे। और कौन सा करेंगे? ये काला दैया खोल दिया, रुक जाओ अभी। अबे हाँ, ये घाघरे ही आए। इसको घूमने इसको घूमने दो अभी। ये घाघरे पे आया। आओ गाड़ी पे आया। जल्दी पकड़ तुम निकल जाएगी। गाइस देखें जरा, एक घाघरा पकड़ लिया हमने। अबे गीले हो रहे हैं तेरे हाथ यार। गाइस के पर खुल गया। पर खुल गए, छोड़ दो जल्दी से। वो छोड़ दिया भाई। आओ बस अभी जरा कीड़े करते हैं, फिर करते हैं गाइस। अभी थोड़ी देर में बस इनको तावे हुए देते, फिर आपको दिखाते हैं भाई। लो गाइस, हम एक कबूतर कल खोला था, 2 अभी खोल दिया। अभी तीसरा कबूतर है, आज का तीसरा कबूतर है। वैसे चौथा कबूतर है, 11 जो लाए थे उसमें से। अच्छा। हाँ ये मैं आपको आज की बात बता रहा हूँ। ये देखे भाई, ये अबे यार तू अजीब बंदा है यार, दिमाग खराब कर रहा है। सॉरी यार। ये देखना गाइस इन्होंने क्या करा है। आप फिर कबूतरों के पर बांधने तो ऐसी हरकत नहीं करिएगा। सॉरी यार। गाइस हमने कौन सा कबूतर खोल दिया? ये मछेरा का कबूतर खोल दिया। पोलिशिया मैं तो मछेरा बोलूंगा, मेरे को तो छू ले। मछेरा बोल लो, पोलिशिया बोल लो, कोई सा पोलिश बोल लो, जो भी बोल लो, बस कबूतर बोल लो। अभी 4 कबूतर हो गए। अभी थोड़ा और खोलते हैं, जैन बनाते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो गाइस ये शिराजन के भी हमने पर खोल दिए। और ये देखें भाई, उनको हमने तावे दे दिए सारे कबूतरों को ना, सारे पर बंदे अंदर कर दिए। सिर्फ ये 4-5 जो कबूतर खोले ना, ये हैं। ये पकड़ो जरा, तावे दे के दिखाएं। तावे दे के दिखाएं। देखें गाइस कैसा वीआईपी कबूतर है, शराबी। तावा दे देंगे आप इसको। तावे देंगे, बड़ा खतरनाक वाला देंगे। देखिए गाइस घाघरे मागरे पागड़े शागड़े सब खुले हैं। देखिए गाइस ये गई नहीं काम गई। ये देखिए कबूतर तो येगा तावे पे। फिर अभी टोकन देखेंगे पहले की चमक रही है, टाँचती हुई बैठ रही है, बैठी हुई है, बैठी है, बैठी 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 बैठ गए, बैठ गई गाइस। गाइस देखें उन लोग 2-2 छपके ले आए मैं माशाल्लाह। ये गई गए फिर अभी टोकन। घाघरे को उड़ा दे, घाघरे को। ये घाघरा ये भी गया, ये जाके मिल गया लंगर में। लश्कर है, लश्कर बन गया गाइस, लश्कर। क्यों 4-5 ही उड़ना है, ऐसी कुछ है। भाई 11 में से 4 कबूतर खोल दिए भाई। लश्कर अभी भी छोटे। शराबी टोकन ये बैठी, ये बैठी, ये बैठी। कल देखें घाघरा होशियारी नाप रहा, वो बैठा हो। गाय में हमने वो भी खोला था, पोलिश। वो बड़ा मफले कर रहा था, टंकी में बैठा हुआ था, उसको हमने छक्का मार के वापस बंद कर दिया। वो दाने पे नहीं था गाय, बर्फ अभी। देखिए सब कबूतर हमने परबंदे वगैरह निकाल दिए, और जिनको तावे कराने थे उनको तावे करा के आपको दिखा दिया कौन कौन से खोले। 4 कबूतर खोले थे। अभी हमने पॉलिश जो है ना, ये वाला पॉलिश कहाँ है भाई? ये रहा पॉलिश। गाइस ये राई बंद कर रहा था, ये ऊपर मुंडेर पे बैठा हुआ था, हमने यहीं पे छपका रख दिया इसको, उड़ने वाला, मगर हमने इसको छपका रख के अंदर कर दिया। अब देखिए थोड़ा सीधा हो गया, पर अभी भी खुले हैं इसके, पर खुले में उसके ऊपर डाला बड़ा मार रहे। सही भाई, आज के वीडियो में यही था। सही ना, अल्लाह हाफिज़।